आज हम लोगों को फिर एक टास्क मिल गया। प्रॉब्लम ये थी कि वीआईपी किचन में फ्रीजर जो था पूरे तरीके से खराब हो चुका था। पूरा का पूरा आइस भर रखा था और ये आइस रिमूव करने के वक्त जो है ना, ये सिल्लियाँ सी निकल रही थी। और यही सिचुएशन जो है कभी-कभी आती रहती है। ये आने का प्रॉब्लम जो है, इसी को ही हम लोग चेक कर रहे हैं, मतलब ये कहाँ पर से ऐसी प्रॉब्लम हो गई जिस वजह से ये आइस की सिल्लियाँ आ रही। अब ये भाई हमसे बोलते हैं कि ये लो बर्फ की सिल्ली और पकड़ो और खाओ। हमने कहा बहुत ज़्यादा ठंडी है, हम इसका क्या करेंगे यार? तो हम भी उठा करके इसको सिल्ली को रख देते हैं जाकर के धूप में, से गर्म होने के लिए। गर्म हो जाएगी फिर देखा जाएगा क्या प्रॉब्लम है। तो ये जो हमारी टीम इसी तरीके मतलब ये पूरी टीम जो है हमारी लोग इसी तरीके से काम करती है। तो फाइनली जो हम लोगों की प्रॉब्लम मिलती है, तो वो प्रॉब्लम को रिमूव करने के बाद हम लोग चलाते हैं, चला करके चेक करते हैं। और ये पार्ट्स जो इसका है, ये पार्ट्स खराब हुआ है, यानी कि ये एलिमेंट है, ये हीटिंग करता है